अरे ये क्या, ये लड़की तो मेरी मौली से भी सुंदर है। ओह हाय हैंडसम। अरे दोस्तों, सुना तुम लोगों ने, वो लड़की मुझे हैंडसम कहा। हाँ हाँ मैंने भी सुना। माल खाने से पहले सर पे लगा लो। अरे ये क्या है, अरे बाप रे। नहीं मोली बचाओ, अगर मैं आज नहीं भागा तो जिंदगी में कभी भी नहीं भाग पाऊंगा। अरे ये क्या, चोली भाई मुसीबत में है, मुझे उसे बचाना होगा। मैं आ रहा हूँ चोली भाई। मोली मुझे माफ कर दे मेरी माँ, मेरी 2.5 किलो के हाथ रेडी है। अरे बाप रे, चोली भाई है, आज मोली मेरी समाधि बना के रहेगी। मेरी जान मोली, तुमसे सुंदर इस दुनिया में कोई नहीं है। हर लड़की देखकर सीटी मारने में बड़ा मजा आता है। मोली की अभी क्लास चल रही है। चलो दोस्तों, जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो।